हेलो गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, दिस इज आर्य कुमार एंड वेलकम टू ऑल ऑफ यू वंस अगेन इन द ग्रामर सेशन एंड टुडे ऑल्सो वी आर गोइंग टू टॉक ऑन वॉइस एंड इन दिस वॉइस वी हैव ऑलरेडी रीड आउट द नोट्स फ्रॉम 1 to 7 एंड टुडे वी आर गोइंग टू टॉक ऑन नोट नंबर 8 रिलेटेड टू एक्टिव एंड पैसिव वॉइस. First of all, I want to say you note number 8. What is the note number 8? Note number 8 is the note that tells us ki what are the uncertain doer in the sentences that cannot be used in the sentence of passive voice during changing the sentence from active to passive voice. Priya vidyarthiyon, मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि जब एक्टिव वॉइस के वाक्य को पैसिव वॉइस में बदला जाता है तो उस समय सब्जेक्ट के रूप में, कर्ता के रूप में हमारे पास कुछ अनिश्चित कर्ता होते हैं, कुछ वर्ड्स ऐसे होते हैं जिनको अनसर्टेन डूअर की श्रेणी में रखा जाता है, जिनको अनिश्चित कर्ता की श्रेणी में रखा जाता है. तो जब वाक्य को पैसिव वॉइस में बदला जाता है तो इस प्रकार के जो डूअर्स हैं, जो इस प्रकार के अनिश्चित कर्ता हैं, उनको पैसिव वॉइस के वाक्य में बाई प्रीपोजिशन लगाकर उसके बाद में मेंशन करने की आवश्यकता नहीं होती. तो किस प्रकार के कौन कौन से वर्ड्स ऐसे हो सकते हैं, जैसे देखिए समवन, समबडी, एनीबडी, Anyone, everybody, everyone, everything, anything, people, they, etc. ये वर्ड्स है. मीन्स इफ अवर सेंटेंस बिगिन्स विथ द सब्जेक्ट लाइक दिस, बिगिन्स विथ द सब्जेक्ट लाइक समवन, समबडी, एनीबडी, एनीवन, एवरीबडी, एवरीवन, everything, anything, people, they, etc. Then we need not to mention these words as a subject in the sentence of passive voice after by preposition. Just like example, someone stole my ornaments. Someone stole my ornaments. Here we can see someone is subject, stole is verb, and my ornaments object. When the sentence will be changed into passive voice, then object will be written first, my ornaments, my ornaments, and now thus this sentence of active voice is related to past indefinite tense because second form of the main verb is just after the subject. Therefore the helping verb from past continuous tense will be mentioned here for my ornaments. Ornaments verb, stolen, and the sentence has been completed here. We need not to write by and then mention the word someone at the end of the sentence. Number 2,
people speak English in my village. People speak English in my village. लोग मेरे गांव में अंग्रेजी भाषा बोलते हैं. तो यहां देखिए, people subject speak verb English object in my village other words. During changing the sentence, English and speak is the first form of the main verb. It means it's the present indefinite tense, and helping verb from the present continuous tense will be used to complete the sentence or to change the sentence into passive voice. For English, it will be used. English is spoken, spoken in my village. Spoken in my village. Dear students, this is the type, this is the not, that shows that we must not use the uncertain doer. We must not mention the uncertain doer in the sentence of active voice during changing it into the passive voice. During changing it into the passive voice. अब अपन नॉट नंबर नो की बात करते हैं. देखिए व्हाट द नॉट नंबर सेज. नॉट नंबर 9 सेज, बाय द नॉट नंबर 9 आई वांट टू डिस्क्लोज द टेंसेज इन विच द सेंटेंस ऑफ एक्टिव वॉइस कैन नेवर बी चेंज्ड इनटू पैसिव वॉइस. हम उन टेंसेज का टेंसेज का पता करने जा रहे हैं. हम उन टेंसेज को देखने जा रहे हैं कि कौन से ऐसे टेंसेज हैं. हमारे टोटल जो 12 टेंसेज हैं उनमें से वो कौन कौन से टेंसेज हैं जिन टेंसेज के वाक्य को पैसिव वॉइस में नहीं बदला जाता है. तो फर्स्ट ऑफ ऑल नंबर 1 प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस. डियर स्टूडेंट्स, द सेंटेंसेज रिलेटेड टू प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस आर नॉट चेंज्ड इनटू पैसिव वॉइस. आई एम गोइंग टू राइट अ सेंटेंस. फॉर एग्जांपल, she has been writing a story for 10 days. This is the sentence related to present continuous tense. How can we say this? Because the helping verb has been first form in the ing in the first form of the main verb with helping verb has been is used here in this sentence. That shows that the sentence is related to present perfect continuous tense. Therefore, this sentence can never be changed into passive voice. Number 2, past perfect continuous tense. Sentence देखिए, Mohan had been writing a new book for a month. यहां देखिए, इस वाक्य में भी जो सेंटेंस है, ये जो वाक्य है वो पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस से संबंधित है. कैसे? क्योंकि सहायक क्रिया हेल्पिंग वर्ब हैड बीन के साथ मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी का आना, और यहां देखिए 4 के साथ टाइम का आना, ये बताता है कि जो वाक्य है वो पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस का है.
therefore the sentence will not be changed into passive voice. Number 5, future continuous tense. The sentences of future continuous tense are also not changed into passive voice. Just like I am, I shall be playing again for 2 hours. I shall be playing again in the ground. यहां देखिए shall be के साथ main verb की first form में ing का जुड़ना यह बताता है कि वाक्य future continuous tense का है और वाक्य future continuous tense का है, इसलिए इसको भी passive voice में नहीं बदला जा सकता। और last देखिए फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस। फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस का जो वाक्य होता है उसको भी पैसिव वॉइस में नहीं बदला जाता है। जैसे सुमन विल हैव बीन plucking flowers for two months. या देखिए helping verb will have been के साथ verb की first form में ing और for के साथ 2 hours, 2 months का time. It shows that the sentence is related to future perfect continuous tense and therefore this sentence can also not be changed into passive voice. Dear students, चार टेंस मैंने बताए हैं। कौन कौन से चार टेंस हैं? देखिए present perfect continuous, past perfect continuous, future continuous and future perfect continuous. ये चार ऐसे टेंस हैं जिनके वाक्यों को पैसिव वॉइस में नहीं बदला जाता है। लेकिन मैं आपको एक बात बताना चाहता हूं कि कुछ विद्वान ऐसे हैं, मॉडर्न आधुनिक जो हमारी अंग्रेजी भाषा है उसमें कुछ विद्वान ये कहते हैं कि इन टेंसेस के वाक्यों को भी पैसिव वॉइस में बदला जा सकता है बींग का प्रयोग करके, क्योंकि बींग जो वर्ब है वो इनकी कंटिन्यूटी को कंप्लीट कर लेगी और ये वाक्य बदले जा सकते हैं। लेकिन मैं ऐसा नहीं मानता, क्योंकि being और been या be जैसी helping verbs को एक साथ यूज करना उचित नहीं होगा, अच्छा नहीं होगा। इसलिए आप इन चार टेंसेस के जो वाक्य हैं उन वाक्यों को पैसिव वॉइस में नहीं बदलें, क्योंकि ये नहीं बदले जाते हैं। डियर स्टूडेंट्स, अब देखिए नोट नंबर टेन। नोट नंबर 10 में मैं आपको सिर्फ दो प्रकार के या फिर मैं दो वर्ड्स का जिक्र करते हुए इस नोट को कंप्लीट करना चाहता हूं। और मैं ये बताना चाहता हूं, यदि एक्टिव वॉइस का वाक्य, ध्यान देना, यदि एक्टिव वॉइस का वाक्य नो वन, नोबडी या नन, देखिए मैंने तीन वर्ड लिखे हैं यहां। यदि एक्टिव वॉइस के वाक्य में नो वन, नोबडी या नन जैसा वर्ड सब्जेक्ट के रूप में यूज किया जाता है, यानी सब्जेक्ट के रूप में नो वन आता है, नोबडी आता है या नन आता है, तो फिर वाक्य को पैसिव वॉइस में बदलते समय हमें ध्यान रखना है कि पैसिव वॉइस का वाक्य हमेशा ही नेगेटिव फॉर्म में होगा, पैसिव वॉइस का वाक्य हमेशा ही नेगेटिव बनेगा। देखिए नोट नंबर 10 क्या कहता है। नोट नंबर 10 डिस्क्लोजेस दैट
इफ अ सेंटेंस इन एक्टिव वॉइस बिगिंस विद द वर्ड्स लाइक नो वन नोबडी एंड नन देन ड्यूरिंग चेंजिंग द सेंटेंस इनटू पैसिव वॉइस वी मस्ट रिमेंबर दैट द सेंटेंस विल बी चेंज्ड इनटू अ नेगेटिव फॉर्म द सेंटेंस विल बी चेंज्ड इनटू अ नेगेटिव फॉर्म नाउ आई एम गोइंग टू गिव यू टू एग्जांपल्स जस्ट लाइक एग्जांपल वन Nobody can answer this question. कोई इस प्रश्न का जवाब नहीं दे सकता Nobody can answer this question. तो यहां देखिए Nobody subject है answer verb है और this question ये हो गया आपका object. Nobody can answer this question. जब अपन लिखेंगे इसको कंप्लीट करेंगे तो this question पहले आ जाएगा This question can not be answered. Can not be answered. यहां देखिए object पहले आ गया और नोबडी को आपको मेंशन करने की आवश्यकता ही नहीं है पीछे क्योंकि ये अनसर्टेन डूअर है जिसके बारे में अपन ने पहले बात की है और कैन यदि सेंटेंस में मॉडल आता है तो पैसिव वॉइस में वही मॉडल रहता है हमने लगा दिया लेकिन मॉडल के बाद जब वर्ब की थर्ड फॉर्म आप यूज करते हो तो उससे पहले बी लगता है इसलिए मैंने इसमें बी लगा अब एक और सेंटेंस देखिए None will help the poor man. कोई भी गरीब व्यक्ति की सहायता नहीं करेगा None will help the poor man. Here subject is none. Help is verb and the poor man object. जब भी अपन चेंज करेंगे देखिए सेंटेंस none से शुरू हो गया इसलिए पैसिव वॉइस का वाक्य नेगेटिव होगा अब अपन चलते हैं इधर द पुअर मैन विल नॉट बी हेल्प और बाय नन लगाने की जरूरत नहीं है क्यों क्योंकि ये अनसर्टेन डूअर है ये अनिश्चित करता है तो अनिश्चितकर्ता को पीछे लगाने की जरूरत नहीं है और देखिए नोट नंबर 10 कह क्या रहा है नोट नंबर 10 ये कहता है कि यदि एक्टिव वॉइस का वाक्य नो वन नोबडी या नन जैसे सब्जेक्ट या कर्ता से शुरू होता है तो वाक्य को पैसिव वॉइस में बदलते समय यह ध्यान रखना है कि पैसिव वॉइस का वाक्य हमेशा ही नकारात्मक होगा हमेशा ही नकारात्मक फॉर्म में होगा एक सेंटेंस और देखते हैं No one told me the truth. No one disclosed the truth. किसी ने भी सत्य को नहीं बताया किसी ने भी सत्य को डिस्क्लोज नहीं किया यहां देखिए नो वन सब्जेक्ट है डिस्क्लोज्ड वर्ब है और द ट्रुथ ऑब्जेक्ट है पास्ट टेंस है पास्ट इंडेफिनिट टेंस हो गया क्योंकि वर्ब की सेकंड फॉर्म आ रही है तो पास्ट कंटिन्यूस की हेल्पिंग वर्ब के साथ कंप्लीट करेंगे द ट्रुथ वॉज नॉट डिस्क्लोज्ड Dear students, thus we should remember that the sentences that begin with the words like no one, nobody and none must be changed into negative form into passive voice. ये नोट नंबर है हमारा 11 और नोट नंबर 11 में बात करता हूं मैं अभी जैसे अपन ने थोड़ी देर पहले एक मॉडल का सेंटेंस बनाया था
तो सेंटेंस में यदि मॉडल आता है तो फिर वाक्य को पैसिव वॉइस में बदलते समय स्ट्रक्चर में क्या डिफरेंस होता है, स्ट्रक्चर में क्या चेंजेज आता है, वो अपन को देखना है। तो देखिए मैं इसकी स्ट्रक्चर लिख देता हूं। एक्टिव वॉइस का वाक्य देखिए, मॉडल्स वाले सेंटेंस की बात करता हूं मैं यहां बात करता हूं सेंटेंसेज विद मॉडल्स। तो सबसे पहले बात करते हैं अपन एक्टिव वॉइस की। यदि एक्टिव वॉइस में जैसे सब्जेक्ट प्लस मॉडल, और जैसे कि अपन जानते हैं मॉडल के साथ हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है, प्लस ऑब्जेक्ट प्लस अदर वर्ड्स, प्लस ऑब्जेक्ट प्लस अदर वर्ड्स। जब इस सेंटेंस को पैसिव वॉइस में बदला जाता है, जब मॉडल्स वाले सेंटेंस को पैसिव वॉइस में बदला जाता है, तो मैं आपको बताना चाहता हूं सब्जेक्ट की जगह ऑब्जेक्ट लिखना, यह तो हमारी स्ट्रक्चर की डिमांड है। इसके बाद में मैं बताना चाहता हूं कि जो मॉडल होता है उसी मॉडल का प्रयोग किया जाता है। कुछ स्टूडेंट्स क्या करते हैं, एक्टिव वॉइस के वाक्य को पैसिव वॉइस में बदलते समय मॉडल की जो फॉर्म होती है उसको भी चेंज कर देते हैं, लेकिन हमें ऐसा नहीं करना है, मॉडल चेंज नहीं होगा। प्लस आपको वर्ब की थर्ड फॉर्म लगानी है, उससे पहले बी एड करना है, उसके बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म आ जाएगी, फिर प्लस बाय लगाकर आपको क्या लिखना है, सब्जेक्ट और प्लस अदर वर्ब्स। तो ये आपके मॉडल वाले सेंटेंसेस की स्ट्रक्चर कंप्लीट हो जाएगी। जैसे देखिए एग्जांपल बताता हूं मैं आपको, एग्जांपल नंबर वन, आराधना कैन परचेज, आराधना कैन परचेज एन यू का, आराधना कैन परचेज यू का। यहां देखिए आराधना क्या है, सब्जेक्ट, कैन क्या है, मॉडल, परचेज क्या है, वर्ब, और एन यू क्या, कार क्या है, ऑब्जेक्ट। जब अपन सेंटेंस को पैसिव वॉइस में बदलेंगे तो ध्यान रखिए सबसे पहले ऑब्जेक्ट लिखेंगे एन यू कार, ए न्यू कार, मॉडल वही रहेगा कैन, आपको बी लगाना है, बी वर्ब की थर्ड फॉर्म हो जाएगी, पी यू आर सी एच एस ई बी, परचेज्ड बाय, और आगे आपका ऑब्जेक्ट सब्जेक्ट आ जाएगा आराधना, बाय आराधना। इसके बाद में दूसरा एग्जांपल देखिए, सी शुड ओबे हर फादर हार्टली, सी शुड ओबे हर फादर हार्टली। तो सी क्या है, सब्जेक्ट, शुड क्या है, मॉडल, ओबे क्या है, वर्ब, हर फादर ऑब्जेक्ट, और हार्टली अदर वर्ब। तो क्या हो जाएगा, हर फादर, हर फादर शुड बी ओबेड बाय हर हार्टली, बाय हर हार्टली। डियर स्टूडेंट्स, दोनों ही एग्जाम्पल्स में हमने देखा कि दोनों ही एग्जाम्पल्स में मॉडल है। तो अपन को यह ध्यान रखना है कि जब एक्टिव वॉइस के वाक्य को पैसिव वॉइस में बदला जाता हो, और यदि एक्टिव वॉइस के वाक्य में कोई मॉडल आया है, तो वाक्य को पैसिव वॉइस में बदलते समय वही मॉडल वाक्य में प्रयोग किया जाएगा, मतलब उस मॉडल की फॉर्म में किसी प्रकार का कोई परिवर्तन नहीं होगा। दूसरी बात, जब आप किसी मॉडल वाले वाक्य को पैसिव वॉइस में बदलते हैं तो आपको मैन वर्ब से पहले, मैन वर्ब की थर्ड फॉर्म से पहले बी लगाना है, मैन वर्ब की थर्ड फॉर्म से पहले क्या लगाना है, बी लगाना है। ये दो चीज आपको ध्यान रखनी है, इसके अलावा कुछ नहीं।